मुझे चांद देखना पसंद है, उसे चांद सा दिखना पसंद है। वो भी अपने दाग नहीं छुपाती, आंखों में काजल, माथे पे बिंदी नहीं लगाती, होठों को उन्हीं के हाल पर छोड़ देती है, मुस्कुराते ही समाज के सारे बांध तोड़ देती है। उसे कौन सिखाए सजना संवरना, उसे कौन सिखाए सजना संवरना, बदल ना जाए इस दुनिया का हाल वरना। मैं खुश हूँ कि वो आईने से अपना हाल नहीं पूछती। ये वो